Welcome back students to my YouTube channel. In today's video, we are going to learn Standard 10th English Unit 4, that is 4.2, The Luncheon. Our lesson name is The Luncheon here. And the luncheon means a formal lunch. Okay, formal lunch, the luncheon. So before going to start students, we will discuss about warming up. So first warming up, that is talk with your partner and discuss the following questions. तो नीचे कुछ हमें यहाँ पे क्वेश्चन दिए गए, उस क्वेश्चन के आंसर हमें देने. तो आंसर्स में भी डिफरेंट फ्रॉम द डिफरेंट स्टूडेंट्स, मे बी इट्स प्रोबेबल और इन द फॉर्म ऑफ इस नो ओनली. हैव यू एवर बीन इन्वाइटेड टू लंच एट एनी होटल बाय योर फ्रेंड. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज डैट इज, सो आपके फ्रेंड ने आपको कभी किसी होटल पे लंच के लिए बुलाया है क्या? तो आंसर में भी डिफरेंट, यस और नो. व्हाट वाज द ओकेजन? सो हियर ओकेजन्स मे बी डिफरेंट, मे बी बर्थडे सेलिब्रेशन, एनी पार्टी, एनी काइंड ऑफ ओकेजन्स यहाँ पे आ सकते हैं. नेक्स्ट, डिड यू एंजॉय द लंच, व्हाई? सो आंसर इज यस और नो. इफ यस देन व्हाई, इफ नो देन ऑल्सो व्हाई. सो यू हैव टू गिव रीजन. तो आपको यहाँ पे उसका रीजन भी बताना है कि क्यों आपने इस डिनर को, उस सॉरी लंच को एंजॉय किया, और नहीं किया तो क्यों नहीं किया. डिस्कस इन पेयर्स, नेक्स्ट हमारी एक्टिविटी है डिस्कस इन पेयर्स. पीपल विथ फाइबल्स आर ऑफन नॉट कॉन्शियस ऑफ देम, डू अग्री और डिसअग्री विथ देम. सो क्वेश्चन यहाँ पे क्या बच्चों कि मानो कुछ पीपल ऐसे होते, कुछ लोग ऐसे होते कि उनका एक बिहेवियर होता है एमजिकल, यानी थोड़ी, तो फिर ये उनका एमजिकल बियर, एक अलग से बियर, वो खुद को पता होता है क्या? देयर डू यू एग्री विद देम और नो, यू कैन राइट योर ओन आंसर. एज यू नो एवरी कंट्री हैज इट्स ओन करेंसी, फाइंड आउट द करेंसी ऑफ एट लीस्ट 6 कंट्रीज अलोंग विद देयर करंट एक्सचेंज रेट इन इंडिया विद द हेल्प ऑफ द इंटरनेट. वन इज डन फॉर यू. सो आप यहाँ पे क्या करना स्टूडेंट्स, की जो भी हमारी करेंसी है मानो किसी भी देश की, और उसका रेट, उसका एक्सचेंज वैल्यू हमारे इंडियन करेंसी से कितना है, ये हमें यहाँ पे बताना है. यहाँ पे एक एग्जाम के तौर पर वन एग्जाम्पल इज गिवन एज अ स्विट्जरलैंड, इट्स अ फ्रांस. तो दिस करेंसी इज नोन एज अ फ्रांस, विच इज मेंशन इन द लेसन ऑल्सो. फ्रांस, वन फ्रांस इज इक्वल टू और इंडियन रेट एज 66.73 रुपीज. तो लाइक वाइज यू हैव टू फाइंड आउट इट. सो सी द कॉलम इज गिवन एज अ दिस कॉलम, यू कैन से द कंट्री करेंसी एक्सचेंज रेट इन इंडियन करेंसी, तो हमें यहाँ पे लिखना है. ओके, नाउ सी स्टूडेंट्स, देन वी directly go to the lesson. Now we start the lesson. So see here, the luncheon means formal lunch. Before going to this, we start with the information about writer. Okay, so see, the luncheon is written by William Somerset Maugham, which was born in the year 1874 and died in 1965, was a distinguished British playwright, novelist and short story writer. So what is the information we got here about writer? Writer is a distinguished British playwright, novelist and short story writer. He was among most popular writers of his era and reputedly the highest paid author during the 19th century. So students, here we come to know, writer is famous during his time, means in the year 1930 century, and highly paid author. His work is characterized by an adorned style, cosmopolitan settings and a sweet understanding of human nature. So what is the style of his writing? Here we get, his writing style is very simple
very plain. Andron means the simple. Andron means simple style. Cosmopolitan means is a universal setting, as a international settings. And shrewd understanding of human nature. A most delightfully humorous narrative, The Luncheon is a slice of life, a story about Mogam's luncheon, date proposed to him by a woman who he hopes is a supporter of his art. So that story is a real experience of the writer. So here that luncheon is a slice of life, means it's a real experience of a life of a writer. Now let us start the lesson. Let's see the first line here. I caught sight of her at the play, and in answer to her call, I went out during the interval and sat down beside her. It was long since I had seen her, and if someone had not mentioned her name, I hardly think I would have recognized her. She addressed me brightly. So हमें यहाँ पे फर्स्ट प्यारे में क्या इंफॉर्मेशन मिलती है स्टूडेंट्स की, राइटर वॉज वॉचिंग द प्ले ड्रामा एंड इन दैट ही रिमेंबर हर दैट लेडी एंड ही वेंट ड्यूरिंग द इंटरवल एंड सैट डाउन बिसाइड हर, उसके बाजू में जाकर बैठ गए. इट वॉज लॉन्ग सिंस आई हैड लास्ट सीन हर एंड इफ समवन हैड नॉट मेंशन हर नेम, और बहुत दिनों के बाद वो राइटर उनसे मिले हैं, उनको देखा है. आई हैड सीन हर एंड समवन हैड मेंशन हर नेम, आई हार्डली थिंक आई वुड हैव रिकग्नाइज हर. और राइटर बोलते कि अगर किसी ने उनको न देखा तो मैं उनको पहचान लूँगा कि और उनका नाम मुझे याद आएगा. सी एड्रेस मी ब्राइटली. नेक्स्ट स्टांजा, नेक्स्ट पैराग्राफ. वेल इट्स मेनी ईयर्स सिंस वी फर्स्ट मेट नाउ, उसको वो आपस में बोल रहे कि बहुत साल हो गए उसके बाद हम मिल रहे. हाउ टाइम डस फ्लाई एंड व्हाट इज हाउ द टाइम, मतलब कितने जल्दी जल्दी ये समय बीत गया और कितने जल्दी समय बीत रहा है. वी आर नन ऑफ अस गेटिंग एनी एंगर, डू रिमेंबर द फर्स्ट टाइम आई सॉ यू, यू आस्क मी टू लंचन. तो क्या बोल रहे कि फर्स्ट टाइम जब हम मिले थे तब आपने मुझे लंचन के लिए पूछा था. यू आस्क मी टू लंचन, डिड आई रिमेंबर नाउ हिमसेल्फ आस्क क्वेश्चन, डिड आई रिमेंबर. तो सी स्टूडेंट्स आपस में अभी वो बातें कर रहे हैं. नाउ सी दैट लेडी आस्किंग हिम. नाउ सी नेक्स्ट, इट वॉज 20 years ago एंड आई वॉज लिविंग इन पैरिस. I had a tiny apartment and was earning barely enough money. तो यहाँ पे राइटर क्या बोल रहे हैं हमें कि राइटर वॉज लिविंग इन पैरिस 20 years ago, तो 20 साल पहले वो कहा रहते थे इन पैरिस. एंड ही हैड अ टाइनी अपार्टमेंट, उनके उनकी एक छोटी सी रूम थी. एंड वॉज अर्निंग बेयरली इनफ मनी एंड ऑलमोस्ट व्हाट वाज द एक्सपेंडिचर टू बेयर, तो ही हैड सच काइंड ऑफ सैलरी वी कैन से द अर्निंग मनी. सी हैड रीड अ बुक ऑफ माइन एंड हैड रिटर्न टू मी अबाउट इट. तो हमें यहाँ पे राइटर क्या बोल रहे कि उस लेडी उनको वो उनके बुक्स को पढ़ा करती थी और वो उनके बारे में उनको कुछ वो रिप्लाई भी लेटर के जरिए उनको दिया करती थी. यहाँ पर हम बच सकते कि दैट राइटर वॉज बाय प्रोफेशन वॉज द राइटर. सी सी हैड रीड अ बुक ऑफ माइन एंड हैड रिटर्न टू मी अबाउट इट. आई आंसर्ड थैंकिंग हर एंड प्रेजेंटली आई रिसीव्ड फ्रॉम हर अनादर लेटर सेइंग सी वॉज पासिंग थ्रू पैरिस एंड वुड लाइक टू हैव अ चैट विथ मी. और लास्ट लेटर मतलब रिसेंटली लेटर राइटर को उस लेडी से मिला है, उसमें ये मेंशन किया है कि वो लेडी और पैरिस छोड़ के जाने वाली है, तो वो राइटर से मिलना चाहती है, राइटर से बातें करना चाहती है. सो दैट लेडी वॉन्टेड टू चैट विथ मी, मी मीन्स यर राइटर.
but her time was limited and her only free movement she had was on the following Thursday, and would I give her a little luncheon at Poets afterwards. So what that lady offered him, here we come to know that lady had a time, she was free only on the following Thursday because she had a little time, and here writer wanted to offer her that dinner where at the little luncheon at Poets. So that is the name of a restaurant. Okay, Poets. Poets is a restaurant, and it was so far beyond my means. So far my beyond means it's a not affordable. So that hotel, that restaurant is not affordable to the right means. It's either expensive. As you know, real life also such a thing happens with us. When we want to give someone to others, and if you don't have enough money, suppose that hotels or that shop may be that highly price, highly cost, which is not affordable to us, so we avoid it. So see, let's see what happened. So I had never even thought of going there. Writer हमें बोल रहे कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं उस hotel में उस restaurant में जाऊँगी जो बहुत ही महंगा है. देखिए, I had 80 francs, gold francs, to last me the rest of the month, and a modest luncheon should not cost more than 15. Dekho, it's a humorous story. It's a real life story. That humors happen with our life, in our life. To writer ke paas sirf abhi kitne 8 francs bache. 8 francs ki bache. Yani ki ye jo francs ka value kitna bata gaya ki 66 रुपीस ऐसे इंडियन करेंसी, तो उनके पास सिर्फ 8 ही फ्रांस बचे और उनको उसमें ही सब मैनेज करना है. और वो बोल रहे कि दैट लंचन शुड नॉट कॉस्ट मोर देन 15, और उसके ज़्यादा वो लंचन का कॉस्ट बिल नहीं आना चाहिए. इफ आई कट ऑफ कॉफी फॉर द नेक्स्ट 2 वीक्स आई कुड मैनेज वेल इनफ. देखो स्टूडेंट्स, या फिर राइटर क्या बोल रहे हैं कि अगर वो 2 हफ्तों तो कॉफ़ी नहीं लेंगे और कॉफ़ी कम करेंगे सपोज, तो ये आज का जो उनका लंचन है उसका वो कॉस्ट, उनकी वो बिल वो मैनेज कर पाएंगे. हाँ, यू कट ऑफ कॉफ़ी फॉर नेक्स्ट 2 वीक्स देन ही कुड मैनेज वेल इनफ. देखो हमारे साथ भी कभी कभी ऐसे ही होता है. नेक्स्ट, आई आंसर दैट आई वुड मीट माई फ्रेंड एट Poets ऑन थर्सडे एट 12:30. तो उन्होंने 12:30 को उनके दोस्त के साथ, वो लेडी के साथ लंचन का टाइम फिक्स किया है. वेयर एट Poets, वही रेस्टोरेंट पिच की जो बहुत ही महंगा है. सी वॉज इन अपीयरेंस इन इम्पोजिंग रेदर देन अट्रैक्टिव, एंड सी गेव मी द इम्प्रेशन ऑफ हैविंग मोर टीथ. मतलब स्माइली फेस, मतलब शोइंग द टीथ टू राइटर. हियर राइटर नरेटिंग, हियर टेलिंग अस अबाउट दैट लेडी, अबाउट हर अपीयरेंस. तो उनके बारे में हम यहाँ पे राइटर बोलना चाहते हैं क्यों कैसी सी वेलकम हर रादर देन अट्रैक्टिव सी गिव द राइटर इम्प्रेशन ऑफ हैविंग मोर टीथ वाइट एंड लार्ज एंड इवन देन वेयर नेसेसरी फॉर एनी प्रैक्टिकल पर्पस. सो कि जो हमें प्रैक्टिकल पर्पस के लिए ये जरूरी होते हैं, वैसा स्माइल, ऐसा एक चेहरे पे भाव लाना वो उस लेडी ने वहाँ पे दिखाई. दैट इज द नैरेटर टेलिंग अस. Now so the next page. देखो क्या बोल रहे हैं कि she was talking to you, but since she seemed to want to talk about me, I was prepared to be an attentive listener. देखो students, so how she was, that lady was very talkative, and that present she want, she'll talk with about the writer, and writer is telling us राइटर वॉट ही थॉट, राइटर वॉज प्रिपेयर टू बी एन अटेंटिव लिसनर. तो उन्होंने मानो कि वो उनको अटेंड करे, मानो उनको वो फुल्ली उनको ही लिसन कर ले, उसके लिए वो रेडी हो गए. ही प्रिपेयर हिमसेल्फ टू बी एन अटेंटिव लिसनर. नेक्स्ट देखो कि आई वॉज स्टार्टल्ड when the menu was brought
for the price were a great deal higher than I had thought. But she reassured me. देखो यहाँ पे राइटर सरप्राइज हो गए, मतलब सरप्राइज उन्होंने जंप ही मारी है, स्टार्टल विद सडनली सरप्राइज हुआ है. जब उनके सामने वो मेनू आया वो देखकर वो सरप्राइज से एक उनको एक आश्चर्य लगा. वाई बिकॉज प्राइस वेयर अ ग्रेट डील हायर देन आई हैड थॉट. और जो राइटर ने जो नैरेटर ने नैरेटर राइटर से जो सोचा था कि इसके बीच में ही उनका वो बिल आना चाहिए, उनका वो मैनेज होना चाहिए, तो उनसे ज़्यादा जा रहा है. तो ये देख राइटर को धक्का लगा सरप्राइज का. आई नेवर ईट एनी थिंग फॉर लंचन सी सेड. ओ डोंट से डैट आई आंसर जेनरसली. दैट लेडी टोल्ड टू द राइटर सी विल नेवर ईट एनी थिंग फॉर लंचर सी सेड. बट राइटर जनरल सी आंसर दैट लेडी ओ डोंट से डैट मीन्स डोंट से यू यू कैन ईट वॉट एवर यू वॉन्ट यू कैन ईट यू कैन टेक नो प्रॉब्लम. आई नेवर ईट मोर देन वन थिंग आई थिंक पीपल इट फॉर टू मच नाउ डेज. लिटिल फिश परहैप्स आई वंडर इफ दे हैव एनी सामान. सो यहाँ पे वो लेडी बोल रही कि मैं एक ही बार और एक ही चीज के अलावा कुछ भी खाती नहीं हूँ. ओके एंड सी थिंक आई थिंक पीपल इट टू मच नाउ डेज. और बोल रहे कि पीपल्स अभी बहुत ज़्यादा खा रहे हैं. एटलीस्ट वो फिश लिटिल फिश और डेट मे बी अ वंडर इफ दे हैव एनी सामान. सामान मीन दैट इट्स अ नेम ऑफ फिश इट्स अ फिश डिश. ओके ओके वेल इट वॉज अर्ली इन द ईयर फॉर सामान एंड इट वॉज नॉट ऑन द मेनू बट आई आस्क द वेटर इफ देर वॉज एनी. सो राइटर हम यहाँ पे बोल रहे कि इन दैट रेस्टोरेंट्स कुछ साल पहले वो सामान एल साइलेंट दैट सामान वॉज नॉट इन देयर मेनू लिस्ट इन दैट मेनू कार्ड बट आई आस्क द वेटर इफ देर वॉज एनी. फिर राइटर उनको पूछे कि अगर यहाँ पे सामान मिलता हो तो दे दो, क्योंकि पहले उनके वो लिस्ट में उनके वो रेस्टोरेंट में मिलता नहीं था. यस अ ब्यूटिफुल सामान हैड जस्ट कम इन. इट वॉज द फर्स्ट दे हैड हैड. और दैट वेटर आंसर्ड द राइटर यस दे हैड दैट वेरी फ्रेश सामान जस्ट इट्स अराइव्ड इन द होटल. क्या अभी अभी ये फ्रेश आया है हमारे रेस्टोरेंट में. आई ऑर्डर्ड इट फॉर माई गेस्ट. राइटर बोले कि हमने कि राइटर ने उनके गेस्ट के लिए फॉर दैट लेडी ही ऑर्डर दैट सामान. हाँ यस तो सी स्टूडेंट्स हियर मीन्स राइटर हियर ऑर्डर. द वेटर आस्क हर इफ सी वुड हैव समथिंग व्हाइल इट वॉज बीइंग कुक्ड. तो व्हाट दैट अगेन दैट स्नैक अगेन दैट स्टार्टर वेटर आस्क टू राइटर वो कुकिंग होने तक दैट सामान रेडी होने तक आपको बीच में कुछ खाने को चाहिए क्या. नो सी आंसर्ड. ओके वेरी नो दैट लेडी टोल्ड नो आई नेवर ईट मोर देन वन थिंग. दैट लेडी ऑलवेज टोल्ड सी नेवर ईट मोर देन वन थिंग अनलेस यू हैड अ लिटिल कैवियर. आई नेवर माइंड कैवियर. सो व्हाट शी सेड सी आस्क फॉर कैवियर. कैवियर मीन्स अ एन एक्सपेंसिव डिश मेड ऑफ एग्स ऑफ फिश स्टर्जन. तो यहाँ पे कैवियर का मतलब क्या देखिए जो फिश के एग्स होते हैं उन एग्स से वो डिश बनाते हैं तो वो उस लेडी को चाहिए. और फिर लेकिन देखो ह्यूमरस पहले बोलते कि सी मोर देन ओनली वन थिंग कि मैं एक थिंग के अलावा एक फूड आइटम के अलावा कुछ भी खाती नहीं. और अभी क्या मांगा रही है कैवियर. तो देखिए कॉन्ट्रोवर्सी यहाँ पे होती है ह्यूमर्स यहाँ पे क्रिएट होता है. नेवर माइंड कैवियर आई न्यू. देखो आई न्यू आई कुड नॉट अफोर्ड कैवियर. तो राइटर यहाँ पे बोल रहे कि उनको एक कैवियर ऑफर्ड नहीं होगा. आई न्यू आई कुड नॉट अफोर्ड कैवियर बट आई कुड नॉट वेरी वेल टेल हर दैट फॉर माई सेल्फ आई चोज द चीपेस्ट डिश
on the menu and that was mutton chop. So writer बोल रहे कि he knew everything, he could not that caviar उनके लिए affordable नहीं है, वो उसको नहीं ले सकते, लेकिन but I could not very well tell her that, लेकिन वो उनको ये बोल नहीं सकते क्योंकि उन्होंने उनको luncheon के बुलाया. और देखो हम ऐसे नहीं बोल सकते ना कि हमारे किसी फ्रेंड को किसकी कि ये मत खाओ कि हमारे पास पैसा नहीं है, नहीं वी कांट सेलेक्ट डैट. दैट्स वाई राइटर भी कहा कि वो ऐसा नहीं बोल सकते. फॉर माई सेल्फ आई चूज द चीपेस्ट डिश ऑन द मेनू एंड दैट वॉज मटन चॉप. तो राइटर ने खुद के लिए चीपेस्ट नॉट वेरी एक्सपेंसिव डैट डिश उन्होंने खुद के लिए ऑर्डर की एंड दैट इज मटन चॉप. उन्होंने क्या प्रिफर किया, मटन चॉप. तो सी नेक्स्ट, आई थिंक यू आर अनवाइज टू ईट मीट, सी सेड आई डोंट बिलीव इन ओवर लोडिंग माई स्टमक. दैट लेडी इज टेलिंग टू राइटर, आई थिंक यू आर अननोन ईटिंग टू दिस मीट मटन बिकॉज आई नो वन शुड ईट लाइक अ ओवर लोडिंग टू बी आवर स्टमक. नेक्स्ट, सी एट द कैवियर एंड सी एट द सामन. सॉरी, यूर टू थिंग्स सी हैज ईटन, दैट सामन एंड कैवियर, बट सी ऑलवेज टोल्ड सी नेवर ईट मोर देन वन थिंग, बट हियर ऑलरेडी सी हैज ईटन टू थिंग्स, कैवियर एंड दिस सामन. सी टॉक गेली विथ हैप्पीली आर्ट एंड लिटरेचर. सो हियर दैट गैली मीन्स गैली हैप्पीली. सो सी टॉक हैप्पीली अबाउट द लिटरेचर, अबाउट द आर्ट एंड द म्यूजिक, बट आई वंडर्ड वॉट द बिल वुड कम टू. वेन माई मटन चॉप अराइव्ड सी टुक मी क्वाइट सीरियसली टू टास्क. और जब राइटर बोल रहे कि ये सोच रही थी, राइटर वॉज थिंकिंग अबाउट द बिल, वॉट विल बी द बिल, यानी बिल क्या आएगा. जब उनकी मटन चॉप आया तो वो उनकी तरफ एक सीरियसली देखने लगी. आई सी दैट यू आर इन द हैबिट ऑफ ईटिंग हैवी लंचन, आई एम श्योर इट इज मिस्टेक, वाई डोंट टू फॉलो माई एग्जाम्पल एंड जस्ट ईट वन थिंग. देखो ह्यूमरसली दैट लेडी वॉज टेलिंग टू राइटर, आई थिंक यू आर इन द हैबिट ऑफ ईटिंग अ हैवी लंचन बिकॉज ही इज ईटिंग दैट मटन चॉप. सो आई एम श्योर इट्स मिस्टेक. और उनको बोले कि मिस्टेक आई थिंक मेरे ख्याल से, वाई डोंट टू फॉलो माई एग्जाम्पल. और उनको बोल रहे कि तो फिर तू मेरा एग्जाम्पल क्यों नहीं फॉलो करते, कि क्या, क्योंकि आई नेवर यूज ईट मोर देन वन. यस आई कुडंट पॉसिबली ईट एनी थिंग मोर अनलेस दे हैड सम ऑफ दो जाइंट एस्पर्गस. एस्पर्गस मीन्स इट्स अ edible, it's a kind of vegetables, it's a famous vegetable of that country. To see that lady what she's offering, so she wanted to have that vegetable. Which vegetable? Asparagus. I should be sorry to leave Paris without having some of them. To prove kya bada, agar main Paris chhod rahi hu to mujhe wo khana hi padega, agar main वो खाकर नहीं गई तो मुझे प्यारे छोटी पे अच्छे नहीं लगेगा. तो डेट्स आई हैव टू ईट दिस एस्पर्गस. माई हर्ट संक, आई हैड सीन देम इन अ शॉप्स एंड आई न्यू डैट दे वेयर हॉरिबली एक्सपेंसिव. एंड राइटर को क्या पता है कि वो उस शॉप में हो गए, बट हाउ दे आर वेरी एक्सपेंसिव बिकॉज माई माउथ हैड ऑफन वॉटर एट द साइट ऑफ दे. और फिर राइटर बोले कि मेरे मुंह का पानी आ गया क्योंकि दैट वॉज वेरी एक्सपेंसिव. देखो फर्स्ट इज टेलिंग सी नेवर ईट मोर देन वन थिंग, ऑलरेडी सी हैज ईटन टू थिंग्स, सामन एंड दिस कैवियर. नाउ थर्ड थिंग सी इज डिमांडिंग ऑर्डर इन दैट इज एस्पर्गस. आई एम नॉट इन द लास्ट, I am not in the least hungry, my gates signed, but if you insist, I don't mind having some asparagus, I ordered them. तो लेडी यहाँ पे क्या बोल रही कि I am not in very hungry, ज़्यादा भूख नहीं है, लेकिन बट माई गेट्स साइन, अगर आप मुझे वो इंस्टिस्ट
इसलिए नहीं ज़्यादा जोर देना, मतलब ज़्यादा फोर्स देके बोलना, यानी ज़्यादा उसको लेने के लिए बोलना। तो इफ यू इंसिस्ट, अगर आप मुझे आग्रह करोगे तो मैं एक लूँगी, तो आई डोंट माइंड। तो सम एज पर गस आई ऑर्डर देम, और राइटर फिर क्या बोले कि राइटर ने उनको ये ऑर्डर दे दिया। ओके, आरंट यू गोइंग टू हैव एनी? नो, आई नेवर हिट एज पर गस। तो राइटर को ऑलरेडी पूछ लिए, आरंट यू गोइंग टू हैव एनी, मीन्स यू आर नॉट टेकिंग दिस, आपको नहीं लेना है। तो राइटर आंसर, नो आई नेवर हिट एज पर गस, क्योंकि मैं कभी भी ये एज पर गस नहीं खाता हूँ। ओके, आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट, आशा करता हूँ कि आपके समझ में आ रहा है।